वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड. लेट्स टॉक अबाउट हाउ टू फाइंड दीज 300 टॉपिक्स फ्रॉम 19 सब्जेक्ट्स दैट वी ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट इन आवर लास्ट वीडियो. अ लॉट ऑफ यू वॉन्टेड टू नो हाउ टू सेलेक्ट और हाउ टू फिल्टर आउट दोज 300 टॉपिक्स. एज आई ऑलरेडी सेड द एग्जाम, इफ़ यू सी द एग्जाम, द FMG एग्जाम विच इज़ एज 19 सब्जेक्ट एग्जाम, दैन इट वुड फील वेरी हैवी ऑन यू. But if you start seeing it, exam of 300 question, there are 300 question, and you see it as a 300 topic exam, then it cuts back down on a lot of burden psychologically and academically as well. Okay, but the big point is that you can never have 300 topics and get the question for 300 topics, right? Like, let me explain. It's not like you will have a list of only 300 topics and out of that you will get one question per topic and life would be easy. No, we are medical students, our life is not easy that way. Okay, so this is not gonna happen. What is gonna happen is, same way like if somebody has to employ, like somebody has to employ 20 people, okay, they don't call for interview only 20 people. They at least call two times, okay, that is, at least they'll call 40 people, and out of which they'll take the best 20 or whatever the criteria is. Similarly, if the way I'm gonna tell you ki kaise aapko dhoondna hai, how you'll have to find these 300 topics which will come in exam, so it will not be a 300 topic list. First is that this list is not a 300 topic list, it will be at least a 500 topic list. So you would have to study 500 topics, out of which you will get 300 topic a question for sure. But this, if you think this 500 topic is equal to 19 subject, it is not. If you calculate all of the topics of 19 subjects, it would be more than I think 10,000 or something. Okay, so you have to filter it out. You have to filter it out. And that way you will get a 500 topic list. Now, how you will get a 500 topic list? The best answer is, as always, previous year questions. Kab ke? Till when? Last six papers. Last six FMG papers. Okay. And because these FMG questions are also getting asked in NEET PG, NEET PG questions are also getting asked in FMG, so last plus last two NEET PG papers, theek hai? This is how you will get a list of 500, around 500 topics which you have to master in 6 months. But don't think that how can you master 500 topics. You, if you are starting from scratch, basic scratch, okay, zero, even if you think you are starting very, very below expectation ki kuch bhi nahi padha, kuch bhi nahi aata, still you will know at least 150 topics out of this. Okay, why am I saying like this? 150 to 200 almost. Why am I saying that? Because if I make you give exam, if I make you give your FMG exam right now, like right now, hai na, without any prep, you will not score zero, right? You will at least score, you may score below 100 if you didn't study anything, but you'll at least score 60 to 80 marks. Like, this is like an observation thing I have seen. Nobody scores like 20-30 marks if you are even a little bit थोड़ा भी आपने exam तो अपना pass किया है ना, university exams तो आपने pass किए हैं ना, तो you cannot be on level zero. ठीक है, तो don't worry. That's why I said it's about 300 topics. The exam is not about 19 subjects, it's 300 topics, because you already know almost 150 to 200 topics. इसका double कर दो, है ना, 150 to 200 topics ke aaspaas you already know, so you only need to know this, add on 300 topics,
which will make a total of 500 topics, which you will get from your previous year questions, doing 6 FMG papers plus 2 NEET PG papers. So this is how you can get it. Now I'll tell you how you can make it more easy and how you can do it more efficiently. See, we all have apps. We are studying from somewhere or the other. We have some QBank source or app source or whatever. All you need to do is go year by year for a particular subject. है ना? Subject. कोई भी खोल लिया आपने, उसका PYQ section खोल लिया. Question by question गए. Start writing the topics. कि burn पे आया है. Breast कैंसर के क्लासिफिकेशन पे क्वेश्चन है ना. इलेक्ट्रोलाइट मेटाबॉलिक, मान लीजिए मेटाबॉलिक एल्कलोसिस पे आया है क्वेश्चन, बार बार आ रहा है. तो दिस विल बी योर क्वेश्चन बाय क्वेश्चन. एफएमटीज में जैसे बहुत सारा आता है, पॉइजनिंग है, धतूरा पॉइजनिंग पे आ रहा है बार बार, एवरी टू ईयर्स रिपीट हो रहा होता है धतूरा पॉइजनिंग पे, सो ऑन एंड सो फोर्थ. तो लाइक दिस यू विल गेट अ लिस्ट ऑफ, इफ़ यू सॉल्व ऑल 19 सब्जेक्ट्स का PYQs, है ना, तो यू विल गेट टॉपिक्स लाइक दीज. व्हेन यू स्टार्ट स्टडिंग अ सब्जेक्ट, सपोज यू स्टार्टेड स्टडिंग फोरेंसिक और साइक, आई एम टेकिंग एग्जांपल ऑफ शॉर्ट सब्जेक्ट्स बिकॉज इट्स इजियर टू मेक यू अंडरस्टैंड. तो आपके पास एक लिस्ट है ऑलरेडी. अगर 10 सवाल आते हैं हर साल, ऑलमोस्ट 10 क्वेश्चंस कम पर पेपर, ठीक है, उनमें से 3 से 6 क्वेश्चन हर बार टॉपिक रिपीट होता है, रिपीटेड टॉपिक्स होते हैं, है ना. तो अगर आप 6 पेपर ले रहे हो तो कम से कम आपके पास 10 10 10 10 जो आप ले रहे हो ना, 60 क्वेश्चन नहीं होंगे. इट वॉन्ट बी 60 क्वेश्चंस, और 60 क्वेश्चन कहना तो गलत हो जाएगा. इट वॉन्ट बी 60 प्रीवियस ईयर topics. No, it won't be like that. It will be, agar if you're solving 6 papers, it will be 20 to 25 previous year topics in FMT roundabout, because bahut sare questions same topic se repeat ho rahe hote hain har bar. Kuch particular topics hain, unhi se same sawal aa rahe hote hain. Ek do teen topic ho sakte hain, ek do teen teen topic ho sakte hain jo har paper mein naye hote hain. तो वो लेटेस्ट पेपर इसीलिए देखना इम्पॉर्टेंट है कि क्या पूछा जा रहा है, क्योंकि ट्रेंड थोड़ा थोड़ा बदलता रहता है. कभी कुछ ज़्यादा पूछते हैं, कभी कुछ ज़्यादा पूछते हैं. जैसे पहले के टाइम में थोड़े स्ट्रेट लाइनर सवाल बहुत पूछते थे, तो मगिंग अप वाला पोर्शन ज़्यादा होता था. अब क्लिनिकल सवाल बहुत पूछते हैं, तो आपको बैकग्राउंड जानना ज़रूरी है चीज़ों का. ड्राई ड्राउनिंग जैसे है, ड्राई ड्राउनिंग है आपका फॉरेंसिक में, है ना, वेट ड्राउनिंग है, इस पर सवाल आने लगे हैं. उसका जो मेटाबॉलिज्म है क्या होगा, उस पर सवाल आने लगे हैं. तो मोस्टली दिस इज़ हाउ इट कैन बी डन. दिस इज़ हाउ यू कैन डू इट स्मार्टली एंड क्लटर डाउन योर टॉपिक लिस्ट. एंड बेस्ट इज़ कि यू डू इट योरसेल्फ, क्योंकि आप खुद करोगे तो कम से कम आप सिर्फ टॉपिक ढूंढने में, है ना, प्रीवियस ईयर टॉपिक ढूंढने में ही 500 टॉपिक अगर आप ढूंढ रहे हो, प्रीवियस ईयर टॉपिक ढूंढ रहे हो, तो कम से कम 800 से 1000 MCQ लगा लोगे 19 सब्जेक्ट्स के. सो इट विल बी लाइक योर मिनी रिविजन. डजंट मैटर आप जो क्वेश्चन देख रहे हो वो गलत हो रहा है, क्वेश्चन जो आप लगा रहे हो वो क्यूबैंक स्टाइल में लगा रहे हो या टेस्ट स्टाइल में लगा रहे हो, इट डज नॉट मैटर. गलत हो रहा है, सही हो रहा है, दैट ऑल्सो डज नॉट मैटर. द थिंग इज़ कि ये ढूंढने में ही आपके 1000 सवाल लग जा रहे हैं, है ना. और हम आइडियली कहते हैं 50 क्वेश्चन पर डे लगाने चाहिए फॉर FMGs, ना, टू गेट अ गुड होल्ड ऑफ MCQ सॉल्विंग टेक्निक. तो अगर 50 क्वेश्चन डे आपको लगाने हैं और आप 1000 क्वेश्चन सिर्फ PYTs ढूंढने में ही लगा रहे हो, तो कितने दिन का काम आप कर रहे हो ना. ये देखो, देख लो, 1000 by 50 कर लो, 20 दिन का, है ना.
मतलब 20 days के आपके MCQ प्रैक्टिस भी हो रहा है इन फाइंडिंग दिस PYTs एंड इट्स मेकिंग योर लाइफ ईजी एज वेल. इट्स डिक्रीजिंग योर स्ट्रेस कि यार 19 subjects पढ़ना है. 19 subjects नहीं पढ़ना है भाई, 500 topics पढ़ने हैं. उन 500 topics में से 200 के अराउंड आपको आते हैं ऑलरेडी, ऑलमोस्ट ईजी टॉपिक्स हैं, आते हैं, बस एक बार ब्रशअप करना है. तो हार्ड वाले क्या हैं, 300 topics ही हैं. 300 questions का एग्ज़ाम होता है, सारे क्वेश्चन टफ थोड़ी होते हैं. ऑलमोस्ट 100 से 120 questions ईजी साइड में आते हैं. 100 questions तो ईजी साइड रहते ही हैं, है ना. तो दिस इज़ द डायनामिक. तो दिस इज़ वाई आई एम टेलिंग यू दिस, क्योंकि हम बहुत स्ट्रेस ले लेते हैं कि कैसे होगा, नहीं हो पाएगा, ये वो. दैट स्ट्रेस शुड नॉट बिल्ड अप इन आवर हेड. प्लानिंग इज़ वन थिंग दैट डिक्रीजेज योर स्ट्रेस, है ना. हमें ऐसा ही लेके चलना है कि हमेशा स्ट्रेस कम रहे लाइफ में, नो मैटर वॉट. और अगर स्ट्रेस कम रहेगा तो कॉग्निटिव एबिलिटी भी आपकी बढ़ जाएगी. कॉग्निटिव एबिलिटी बढ़ जाएगी, मेमोरी बढ़ जाएगी, अंडरस्टैंडिंग चीज़ों की जल्दी होगी, है ना. तो टू इम्प्रूव योर परफॉर्मेंस, टू हैव योर एकेडमिक कमबैक, है ना. एकेडमिक कमबैक अगर आपको चाहिए अपना, डजेंट मैटर आपने 5 साल पढ़ाई की नहीं की, लेकिन आपने 5 साल पढ़ाई करके अपना पास तो करा है ना एग्ज़ाम. और कहीं पे भी किसी भी कॉलेज में एग्ज़ाम ऐसे हलवा नहीं होता है, हर जगह पढ़ना ही पड़ता है. ऐसा नहीं है कि पास कर देते हैं ऐसे ही, ऐसा कुछ नहीं होता है. पासिंग परसेंटेज भी 60% होता है वहाँ पे अब्रॉड में, जहाँ भी जितने भी कॉलेजेस हैं. हमारे यहाँ तो चाइना में तो हर जगह ऐसे ही होता है, मोस्टली हर जगह ऐसे ही होता है. क्वेश्चन फ्रेमिंग भी अच्छी होती है ना. वहाँ भी हम क्वेश्चन लगाते थे तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अगर सीनियर्स से मिल जाते थे तो लगा के करते थे तो बेटर आउटकम्स आते थे. बहुत लोग करते थे जिनके पास सीनियर्स थे, जिनके कॉन्टैक्ट्स थे, दे यूज़ टू हैव द पेपर्स, बिफोर ईयर पेपर्स. वो लगा के जाओ तो आपके कम से कम अगर 50 सवाल आते हैं तो उसमें 10 तो रिपीट होते ही थे ना, है ना, होते थे ना वहाँ भी. तो हर जगह का यही सिस्टम है. तो ऑल यू नीड टू डू इज़ डीक्लटर, प्लान इट प्रॉपरली, डू नॉट पैनिक, यू विल डू इट, जस्ट डू इट प्रॉपरली. एंड दिस इज़ द बेसिक रूल, 50 MCQs आपका पर डे. बिकॉज MCQ सॉल्विंग इज़ अ स्किल. MCQ सॉल्विंग, आई फील MCQ सॉल्विंग इज़ अ आर्ट एंड इट्स ऑल्सो गुड फॉर एक्टिव रिकॉल. सो डजेंट मैटर इफ यू हैव रेड एनी टॉपिक और नॉट, MCQ सॉल्विंग इज़ गुड, ऑलवेज गुड. इट विल मेक यू रिमेंबर टॉपिक्स बेटर. सो डू इट दैट वे एंड यू विल एस इट, ट्रस्ट मी, यू विल एस इट. ठीक है, सो डू इट दैट वे एंड वी विल टॉक मोर अबाउट सच कॉन्टेंट टू मेक थिंग्स ईजियर, टू गेट अवर लाइव्स इन अ बेटर पेस विथ लेसर हार्डवर्क. आई विल सी यू इन नेक्स्ट वीडियो. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग.